अब हुआ फाइट। शुभम ही है तो छूतिया। कौन पिट गया? ग्राउंड फ्लोर पे Watch इधर। out! बार बार अरे उधर मेन में और एक बंदा है, दो बंदे कर दे इधर ही रह। वे साइड है ना। Awesome! Nice. Watch मेन में out! और एक है शायद, मेन में और एक है शायद, नॉट श्योर। मेरे हो चक्का तू राइट जा। हाँ, जो मैं left इधर नेट कर रहा हूं। दूर पे भी है। ऊपर एक नॉक, इधर दो है। रुक जा रुक जा। बहुत sexy। नहीं एक सोलो है, मार दे पूरा, डाल दे। नाइस वन, दोनों ना उसको टच कर दो। हाँ टच कर दो, उसको टच कर दो। एक और है उधर बंदा। ठीक है और आप देना नंबर। मार से ना ज्यादा एग्रेसिव नहीं कर। गया ना। 30 सेकंड है अभी, 30 सेकंड देख लो फाइटिंग लिस्ट करना है या नहीं करना है। चल जाओ। ये बैठा है, मिल गया उसके घर पे। कौन से घर पे? देख Watch लो, out! ये दे देगा, नॉक दे दे, नॉक दे दे। सेक्सी। अरे नाइस। ये हर बार पिटते हैं भाई एक्सएलआर। नाइस। ये ऊपर रहती थी ना, इतनी नहीं होती थी रे। वो आराम से हेलो, चलो मिलते हैं कल। इनका सब डाउन द बग्गी निकली वहां से। अच्छा वापस इधर लेफ्ट Watch साइड। out! ओके ये एंगल बना रहे हैं। वो भाई उसकी Watch इधर out! बंदा आ गया गाइस। तुम्हारा नेक्स्ट वन बहुत नाइस सेक्सी मारते हो। ओके मार्शल रिकॉर्डिंग कर रहे हो ना? पीओवी मांगते हैं क्योंकि स्मोक में डाल रहा हूं, कोई हीलिंग करने जंप एंड नेट कर रहे बहुत। 3v3 गाइस, अबे 3v3 है। नहीं किलर नहीं पता। ये Watch बन out! और मार्शल ये वाला नाइस। हीलिंग कर रहा है। आजा मेरे ये पे देखो आजा। आया। नहीं छोड़। Marked a location. रिलोड आ रहा है इधर से। ले लेगा। मेरे पे आया। अरे बहुत नाइस। सेक्सी मार्शल।